अरे ये क्या, मेरे बच्चों पर तो शेर ने हमला कर दिया। लगता है मुझे बैडमैन को बुलाना पड़ेगा। बैडमैन बैडमैन जल्दी आओ भाई, मेरे बच्चों के लिए एक अच्छा सा घर बना कर दो, नहीं तो ये शेर मेरे बच्चों को नुकसान पहुंचा रहा है। जल्दी से आओ। अरे वाह, बैडमैन आ गए। चलो देखते हैं क्या बैडमैन क्या कह रहे हैं और मेरी बाउंड्री बनाएंगे या नहीं। बैडमैन बैडमैन मेरी बाउंड्री को बनाओ तुम, क्योंकि मेरे बच्चों को शेर ने हमला कर दिया था, इसीलिए तुम्हें जल्दी से जल्दी बनाना होगा। ठीक है गुड़िया रानी, ठीक है, मैं भी बना रहा हूँ। तुम्हारी सारी बाउंड्री को बना देता हूँ और उसके बाद शेर को भी मैं यहाँ से मारकर भगा दूंगा। तो चलता हूँ गुड़िया रानी, और मैं तुम्हारी बाउंड्री को बनाने जा रहा हूँ। चलो सबसे पहले मैं बाउंड्री ब्लॉक लेकर आता हूँ, जो कि बहुत दूरी पर रखा हुआ है, इसीलिए मैं अपने ट्रैक्टर डंपर में लाद लेता हूँ। सारे जो है जितने भी ये ब्लॉक है उनको सबको लाद कर मैं गुड़िया रानी की बच्चों के लिए एक अच्छी सी बाउंड्री बनाऊंगा, ताकि बच्चे वहाँ पर अच्छे से खेल सके। तो चलो यहाँ पर देखते हैं। और ये देखो, यहाँ पर इतना सारा ब्लॉक पड़ा हुआ है। चलो सबसे पहले इसको हम अच्छे से लोडिंग कर लेते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पर कितने सारे ब्लॉक्स पड़े हुए हैं। चलो सबसे पहले इनको सबको अच्छे से गुड़िया रानी के घर के पास पहुँचा देता हूँ, क्योंकि वहाँ पर शेर अभी बच्चों को जो है नुकसान पहुंचाने के लिए खड़ा है। इसको हमको पहले भगाना पड़ेगा। चलो हट शेर, हट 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 हट, जल्दी हट हट, यहाँ से हट। चलो जल्दी से भागो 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 जल्दी यहाँ से। देखो शेर यहाँ से भागने जा रहा, भाई भाग गया शेर, लेकिन ये कभी भी गुड़िया रानी के बच्चों पर हमला बोल सकता है, इसीलिए हमें जल्दी से जल्दी इसको बनाना ही पड़ेगा। चलो यहाँ पर एक गाड़ी आ चुकी है, अभी देखते हैं दोस्तों। ये गाड़ी में तो होना नहीं है, क्योंकि हमें चाहिए 2-3 गाड़ी यहाँ पर। तो चलो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर खाली कर लेता हूँ, और उसके बाद फिर से चलता हूँ और गुड़िया रानी के बच्चों के लिए बाउंड्री के लिए मैं बहुत सारे ब्लॉक्स लेकर आता हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि पहले हमें यहाँ पर सारा माल इकट्ठा कर लेना है, उसके बाद में हम गुड़िया रानी के बच्चों के लिए बाउंड्री बनाएंगे, ताकि बच्चे अच्छे से वहाँ पर खेल सके। चलो जल्दी से, अभी एक डंपर हो गया है, अभी दूसरा डंपर भी आ गया है यहाँ पर। अभी हमें एक डंपर और बचा हुआ है, एक डंपर को भी फटाफट लेकर आते हैं और फिर हम काम को स्टार्ट कर देते हैं। बच्चों देखते रहो, ये देखो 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 बच्चों, पूरा 2 डंपर हमने यहाँ पर ब्लॉक से घेर दिए हैं। अभी देखो बच्चों, यहाँ पर ट्रैक्टर चल दिया है, और ये बहुत बड़ा ट्रैक्टर है हमारा, जो कि अभी हमने नया ट्रैक्टर लिया है। और देखो ये फिर से लोडिंग कर अभी ले जा रहा है। और देखो बच्चों, क्योंकि यहाँ पर 3 डंपर जो है हमने ब्लॉक से घेर दिए हैं, अब इसमें गुड़िया रानी के सारे जो है बाउंड्री वॉल बनकर तैयार हो जाएगा। क्योंकि बाउंड्री वॉल को हमें थोड़ी सी ऊंची बनानी पड़ेगी, नहीं तो शेर जो है कभी भी हमला बोल सकता है भाई। चलो जल्दी से, यहाँ पर हमने पहला काम शुरू कर दिया है गुड़िया रानी के जो है बच्चों के लिए सेफ्टी के लिए। ये देखो यहाँ पर 2 से 3 हमने ब्लॉक्स लगाकर तैयार कर दिया है। अभी हम धीरे धीरे सारे को जो है अच्छे से पहले पूरा तैयार कर लेंगे। ये देखो बच्चों, कैसा लगा आप लोगों को? तो बाउंड्री स्ट्रक्चर हमने बना दिया है। अभी देखो हमने 2 से 3 ब्लॉक्स लेयर बाय लेयर लगाएंगे, ताकि जो है बच्चे सेफ रहें और शेर जो है वो हमला ना बोल सके। तो देखो बच्चों, यहाँ पर हमने तैयार कर दिया है। अभी शेर की हिम्मत नहीं है कि इसके अंदर जा सके, लेकिन देखो शेर आ गया बच्चों। अब शेर देखो इसके अंदर जा नहीं सकता, क्योंकि उसे पता है कि बाउंड्री अब बन चुकी है। तो चलो देखते हैं। और यहाँ पर क्या होने वाला है, ये क्या, मैं तो यहाँ पर रैंप बना दूंगा, ताकि यहाँ पर गाड़ी खड़ी कर दूंगा, ताकि शेर को लगे कि यहाँ पर एक अच्छा सा दरवाजा है। चलो ठीक है गुड़िया रानी, तुम बताओ कैसा बना तुम्हारा ये बाउंड्री वॉल? ठीक है स्पाइडरमैन, जाओ जल्दी से जाओ तुम। और अभी यहाँ पर शेर जो है खड़ा है, लेकिन शेर जो है इसको कुछ नहीं कर सकता है। यहाँ पर बाउंड्री वॉल बन चुकी है बच्चों। चलो बच्चों, लाइक कर देना और मिलते